यह बहुत अच्छी दृष्टि रखता है, जो उसे गंदे और मटमैले पानी में भी शिकार का पता लगाने में मदद करता है। बोटों का व्यवहार अन्य डॉल्फिनों से काफी भिन्न होता है। वे आमतौर पर अकेले या छोटे समूहों में देखे जाते हैं, जबकि समुद्री डॉल्फिन बड़े समूहों में रहते हैं। बोटो काफी मिलनसार होते हैं और मनुष्यों के साथ संवाद करने में सक्षम होते हैं। बोटो ध्वनि संचार का उपयोग करता है, जिसमें क्लिक, व्हीसल और अन्य ध्वनियां शामिल हैं। ये ध्वनियां उन्हें शिकार खोजने, संचार